कैसे हो? जय श्री राम, जय भटकनाथ। आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। और ये आपका कार्तिक पंडित फिर से आ गया एक नया वीडियो लेकर। और आज मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि आपको लेकर आया हूँ कालपी शहर के प्रसिद्ध मंदिर, और वहाँ पर रामलीला का आयोजन भी चल रहा है। तो हमारे वहाँ पर गणेश भाई मौजूद हैं, और मैंने कहा था गणेश भाई से कि वहाँ पर कोई भी कार्यक्रम, कोई भी प्रसिद्ध मंदिर हो तो हमें क्लिपें अवश्य भेजना। तो मैंने उस वीडियो को पूरा एडिटिंग कर ली तक आप लोग देखें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, और बेल आइकन बटन को जरूर दबाएँ। जय हिंद, जय श्री राम, जय भटकनाथ। आगे हम आपको लेकर चलते हैं। वहाँ पर रामलीला का आयोजन भी है। वहाँ 4 जी आए हुए हैं, तो उनके मुखारविंद से 10 सेकंड के लिए हम आपको रामकथा का आयोजन भी है, रामकथा सुनवाएंगे। तो हमारे साथ ऐसे ही बने रहें। हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और आगे तक शेयर भी करें। जय हिंद, जय श्री राम। यहाँ से आप काली मैया और राम जी सरकार के दर्शन करने के पश्चात हम यहाँ ऊपर लेके चलते हैं, जो कि ये भोलेनाथ का पावन स्थल आप देख रहे हैं। जय श्री राम, जय महाकाल, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव। कर चुके हैं ये हनुमान जी सरकार की पावन और दिव्य मूर्ति। हमारे पुजारी महाराज माला बना रहे हैं। बताऊ लाल का पावन स्थान है, यहाँ भक्तगण आ रहे हैं। ये रिद्धि सिद्धि गणेश भगवान पावन स्थल जय महाराज। और यहाँ चलते हैं, ये परिक्रमा प्रांगण है और ये माँ काली का दरबार है। ये माँ काली का पावन दरबार, और अब आपको ले चलते हैं ये राम जी सरकार की दिव्य मूर्तियाँ, राम जी सरकार चंदन शुक्ला जी। और हम भी दर्शन कर लें तब तक के लिए फिर एक ब्रेक ट्रैफिक छोटा। जय श्री राम। हम देखो लंका आ गए हैं। कालपी की लंका मीनार है, और ये देखो कि छोटी सी लंका, ये देखो प्रवेश द्वार लंका मीनार। लंका में डंका बजने वाला है। यह है लंका मीनार। आराम से कुतुब मीनार कैसे बनी थी। ये यहाँ के नियम है। आज हम ये शनि देवता का मंदिर है, ये सामने आपको दिखा रहे हैं जूम करके, क्योंकि हम दर्शन कर चुके हैं। फोटो के माध्यम से आपको दिखाई देगा। ये बटाऊ लाल मंदिर है, हनुमान जी सरकार लाल मंदिर ये देखो हनुमान जी का दरबार है, और राम जी सरकार दर्शन। आपको अंदर दर्शन कर ही चुके हैं सबके। अब हम ये बाहर ग्राउंड की तस्वीर है जो आधा रह गया था। ये देखो श्री केशवाय नमः, नारायण नमः, माधवाय नमः, गोविंदाय नमः। काशी मठ संस्थान बनारस। अंदर की सारी फोटो खींच लिया है। यम विश्वनाय नमः। और क्या श्रीधराय नमः, श्री हरि केशाय नमः। सही बात है। जिन लोगों ने यहाँ पर आश्रम की देख रेख की है, जो यहाँ के संत रहे मठ, और जो यहाँ के आचार्य उनकी लोग रहे ना, उनके महंत वगैरह, उत्तराधिकारी। आपने पूरे मंदिर का दर्शन कर लिया। ये बाहर की तरफ है। ठीक है, चलते हैं बाहर की ओर। किसके कारण मिली है? कर्तव्य बोध के कारण। कर्तव्य परायणता है इनकी।
के प्रति निष्ठा है। हमारी संस्कृति का अस्तित्व कैसे सुरक्षित रहे, इसके लिए इनकी निष्ठा है, इनकी सोच है। मैंने तो चित्रकूट में देखा, जब मैं कोच आश्रम में रहता था तब भी मैंने देखा। आज भी मिलना जुलना कम हो पाता है, लेकिन चित्रकूट से आस्था है, कामता न। जरूर जाएंगे वहाँ, परिक्रमा करेंगे, प्रणाम। ये है महर्षि वेद व्यास मंदिर, जिसमें आप देख सकते हैं चल रही है, और ये प्रांगण है पूरा। ये आप सबको कराऊंगा, देखिए महर्षि वेद व्यास मंदिर कालपी। यहाँ पे सभी भक्तजन आते हुए ये हाय हेलो। बावन भगवान ने कश्यप अदिति के यहाँ 52 रूप में अवतार लिया था। जब राजापति ने नर्मदा के तट पर 99 यज्ञ पूर्ण करने का संकल्प लिया था, तब देवताओं को दिशा की जय हो तंबूर जी, गरुड़ जी, जय हो मैया। भैया आज हम लोग कालपी में ये महर्षि वेद व्यास के मंदिर में आए हैं, और हमारे साथ हमारे राम जी सरकार चंदन शुक्ला जी, सीता मैया रामदूत तिवारी जी और गणेश दुबे लक्ष्मण जी, ये आपके समझ है। हम यहाँ पे दर्शन करने के लिए आए हैं। आज जिस जगह पर हम सभी मित्र घूम रहे हैं, तो महर्षि वेद व्यास जी की जमीन धूम कालपी है। आइए आप सभी को दर्शन करवाते हैं। जब ज्ञात है आप लोग यहाँ तक नहीं पहुँच सकते हैं, लेकिन हम लोग मोबाइल के वीडियो या लाइव के माध्यम से आप तक ये पहुँचा रहे हैं। दर्शन करिए, लाइव करिए, आइए। उखराऊ खर्च नहीं होने थे तक को। वाह। पुरुषोत्तमाय नमः, श्री पुरुषोत्तमाय नमः, श्री अधोजाय नमः, श्री नरसिंहाय नमः, श्री अच्युताय नमः, श्री जनार्दाय नमः, श्री उपेंद्राय नमः। नीचे उतरना एवं नल का पानी पीना सख्त मना है। मंदिर में फल फूल चढ़ाने की अनुमति है। जय हो भगवान। परम सौभाग्यशाली हमारा मानव जीवन, तो विभिन्न प्रकार के पावन स्थलों का दर्शन करने का सौभाग्य प्राप्त होता है। श्री महर्षि वेद व्यास जी का मंदिर आप देख रहे हैं। ये है प्राचीन महर्षि वेद व्यास मंदिर में। चलो भाई चलो, आप देख रहे हैं हम चल रहे हैं और आपको ले जा रहे हैं हमारे। क्यों चल रहे हो? हाँ, उड़ के पहुँच जाए। देखिए ये है मंदिर हमारे भोलेनाथ की। हर हर महादेव, शिव शंभू। ये यमुना जी दिखाई दे रही है, पावन तट। भगवान शिव की पुत्री, इनकी छोटी बहन यमुना। ये है मुख। आइए मुझे भी एंट्री चाहिए, दर्शन करने का पावन सौभाग्य। महाराज जी यही है ना? कैसे मैं मनाऊं मेरे शाम तुझको, कौन से बहाने से बुलाऊं तुझको। हर एक लम्हा ख्याल है तेरा, याद में तेरी बुरा हाल है मेरा। कैसे मैं मनाऊं मेरे शाम तुझको, कौन से बहाने से बुलाऊं तुझको। हर एक लम्हा ख्याल है तेरा, याद में तेरी बुरा हाल है मेरा। पर्दा हटा दो जरा मुख से, रुख महफिल का एकदम बदल जाएगा। जो बेहोश है होश
आएगा। ग्रह चाहे कितने प्रतिकूल हो जाए, एड़ी चोटी का पसीना एक करने जाए, थोड़ा अंतर तो पड़ेगा, लेकिन रामराज होते रहेगा। रामराज निश्चित रूप से आएगा। और रामराज कहाँ आया? अयोध्या में आया रामराज के लिए। अयोध्या किसके कारण आया? कर्तव्य परायणता के कारण रामराज अयोध्या में आया। इसलिए कर्तव्य बोध होना चाहिए व्यक्ति को। आज कर्तव्य बोध नहीं, समस्या इसी बात की। कर्तव्य बोध होना चाहिए। हम चाहे कितने सोने चांदी के सिंहासन पर बैठ जाएं, लेकिन हमारे जीवन में कर्तव्य बोध होना चाहिए, तभी हमारे जीवन की सफलता है। नहीं तो हम विफल हैं। सिंहासन मिल जाए, कुछ भी मिल जाए, लेकिन कर्तव्य बोध नहीं है तो हमारा व्यक्तित्व अस्तित्वहीन हो जाएगा। आज नहीं होगा कल, कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो वर्षों में हमारा अस्तित्व नष्ट हो जाएगा। इसलिए कर्तव्य बोध होना चाहिए। होना चाहिए कि हमारे चतुर्वेदी जी बैठे हुए हैं, कर्तव्य बोध के कारण ही सफलता मिली। किसके कारण मिली? कर्तव्य बोध के कारण। कर्तव्य परायणता है, सत्य के प्रति निष्ठा है। हमारी संस्कृति का अस्तित्व कैसे सुरक्षित रहे, इसके लिए इनकी निष्ठा है, इनकी सोच है। हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ आप लोग ठीक ही होंगे। और आप देख रहे हैं बटुकेडी ब्लॉग। बटुकेडी ब्लॉग में आपने देखा कालपी शहर के प्रसिद्ध मंदिर महर्षि वेद व्यास जी का मंदिर। क्या अद्भुत मंदिर हैं। आप लोगों ने देखा, आप लोग देखें और देखकर आप लोग वहां घूमने के लिए जरूर जाएं। और ऐसे वीडियो को आप देखें, अवश्य देखें, एंड तक देखें और सब्सक्राइब साथ में करें और बेल आइकन बटन को अवश्य दबाएं। ये आपका बटुकेडी ऐसे ही वीडियो लाता रहेगा। और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करते रहें। साथ ही साथ शेयर करें, कमेंट करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं ये वीडियो कैसा लगा। और गणेश भाई का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि मैं बटुकेडी चैनल के माध्यम से घर बैठे देख सकते हैं, सभी मंदिरों के दर्शन कर सकते हैं। क्या आपने इन मंदिरों को देखा? तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्या ये प्रसिद्ध मंदिर, इतने प्राचीन दृश्य क्या आपने देखे? गणेश भाई उनकी कमेटी द्वारा ये मंदिर लाए हुए हैं, उनका बहुत बहुत धन्यवाद बटुकेडी चैनल के माध्यम से। और दोस्तों, गणेश भाई और उनकी कमेटी के सदस्यों ने जगत गुरु शंकराचार्य राम स्वरूपा जी महाराज चित्रकूट धाम जी के मुखारविंद से रामचरितमानस का भी आनंद लिया और उनके दर्शन किए, उनका आशीर्वाद प्राप्त किया। और गणेश भाई के साथ में रहे रामलीला कमेटी के पूरे सदस्य, साथ ही साथ रहे पंचम अलवेला जो कि जोकर का किरदार निभाते हैं। और आप देख सकते हैं पूरी कमेटी उनके साथ है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और बटुकेडी सिर्फ आपके प्रेम को चाहता है दोस्तों। ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए ये बटुकेडी लाता रहेगा। और ये हैं जगत गुरु स्वरूपा राम स्वरूपा जी महाराज। देख सकते हैं आप लोग, कोई ये साधारण महाराज जी नहीं है, ये शंकराचार्य जगत गुरु है। चित्रकूट धाम, जय श्री राम, हर हर महादेव। तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि गणेश भाई और उनकी कमेटी सदस्य लोगों ने नारद जी का आशीर्वाद प्राप्त किया। और आप देख सकते हैं कालपी शहर के ये प्रसिद्ध मंदिर हैं, भगवान शंकर जी का मंदिर। ये रामलीला कमेटी के सभी सदस्य हैं और ये भगवान शंकर जी का मंदिर है। और साथ ही साथ हनुमान जी महाराज भी विराजमान हैं। और ये भद्रकाली स्थापत है। और देख सकते हैं आप लोग बटुकेडी के जरिए देख सकते हैं आप क्या प्रसिद्ध मंदिर हैं, क्या दार्शनिक दृश्य। बांके बिहारी झूला झूल रहे हैं, जय हो। ये राम जी सरकार झूला झुला रहे हैं, क्या बात है। देख सकते हैं आप लोग, ये कपिलेश्वर मंदिर है, कपिल मुनि का आश्रम। जय हिंद, जय श्री राम, जय भोलेनाथ। आशा करता हूँ इस वीडियो को